बालेश्वर जिला सोरो 16 नंबर जातीय राजपथ तलनगर ओभरब्रिज निकटरे रास्ता कड़े पड़ता शह शह मला कुकुड़ा को नहीं एबे भी चर्चा जारी रही। बार्ड फ्लूर मध्य आशंका करा जाउथिला। एते मात्रा मला कुकुड़ा फिंगा जाइथिबा घटना को नहीं सोरो तथा समग्र जिले में कुकुड़ा चाषी तथा साधारण लोकंक मध्यरे ककुआ भय सृष्टि होइथिला। एने विभिन्न गणमाध्यम खबर प्रसारण पर सोरो अतिरिक्त प्राणी चिकित्सक घटनास्थल में पहुंची मला कुकुड़ार रक्त नमूना संग्रह कर टेस्ट पाई लैबोरेटरी को मध्य पठाइथिले। अन्यपक्षरे जो स्थान में मला कुकुड़ा गुड़िक पड़ी से स्थान में एवं 50 छड़ा दुर्गंधरे नाक फाटी पड़ुछि। वायु प्रदूषण हेतु जातीय राजपथरे जानवाहन चलाचल बाधाप्राप्त होउछि। एहा द्वारा पाखकु लागिथिबा चाष जमी मध्य प्रभावित हेबार साधारण आशंका प्रकाश करा जायछि। तेबे प्रशासन दीर्घ 24 घंटा बीती जाइथिले मध्य कौनसी कार्यानुष्ठान ग्रहण करिनथिबा हेतु साधारण असंतोष प्रकाश पाइछि। टोटाल कचड़ा जति मला कुकुड़ा बार्ड फ्लू कुकुड़ा आनी पकई देते पोतापोती किसी ना ये समस्त देखुं म्यूनिसिपालिटी एरिया भी कचरा आनी पड़ते कि समस्त कांदुच क्या आखिर लुह ना समस्त ये कांदुंट कि क्या आखिर लुह टुपाए ना आम तो जावास करते असुविधा मुझे सका गोटे पेसेंट नहीं जाऊँगी सी देखला बेलू पूरा दुर्गंध एरिया रास्ता घाट चारिआडे पूरा कुकुड़ा मरिकी पड़ी कचड़ा किए भात आनी कपाड़ दूसरी बाल्टी बाल्टी किए डाली आनी कपाड़ दूसरी बाल्टी बाल्टी सब तो ये कचड़ा आम रास्ता तो पुणी जावास करूँ रास्ता जब स्वच्छ भारत कहते ना यहाँ हूँ आप स्वच्छ भारत बोले तो स्वच्छ भारत किसी ना निशान ना तो अस्वच्छ भारत पूरा यहाँ स्वच्छ भारत क्या कहुए कौन है म्यूनिसिपालिटी ये पुलिस वाला टे जब तदंत करके देखिए कौन है कौन ना किए फोपाड़ा कौन कला स्वच्छ भारतटा स्वच्छ भारत भाया रहा दरकार ये तो अस्वच्छ भारत होगा ये मैंने बर्तमान बार्ड फ्लू भयभीत हो जाए मो मत सेमती किसी ना जदि सेमती किसी अच्छी आपंकर बार्ड फ्लू नमूना अच्छी तो उपरिस्थ कर्मचारी हो कि विभाग मंत्री हो गोटे स्पष्टीकरण दिंतु कि बार्ड फ्लू हो जहाँद्वारा कि ना बेपारी मैंने हईराण हे ना जनसाधारण हईराण हे जेहेतु कि आम बहुत उंचा रेट्रे किणी आनीचु तो जेहेतु कि लोक मैंने भयभीत हो पड़ते तेणु बिक्री होना तेणु आम कम रेट्रे बाध्य होकर बिक्री कर कुकुड़ा आज्ञा आम कम से कम मो पाखे बर्तमान 5 क्विंटाल पर स्टॉक अच्छी जेहेतु कि बर्तमान कौन जनसाधारण कि कस्टमर कहते कहीं आसुना तेणु आम कुकुड़ा बर्तमान दुकान भर्ती बिक्री होना तेणु मु मीडिया भाई द्वारा उपरिस्थ कर्मचारी को अनुरोध कर स्पष्टीकरण दिंतु कि बार्ड फ्लूर नमूना अच्छी तो आम आश्वस्ति लाभ कर। सब्सक्राइब करंतु संकेत टीवी यूट्यूब चैनल को एवं बेल आइकन को दबांतु ताजा न्यूज़ सबुठारु आगे देखिबा पाई।